अस्सलाम वालेकुम सब भाइयों का क्या हाल है। ठीक है सारे। ये अब सैलाब जो है वो थम गया है, पानी कम हो गया। उसके बाद की जो सूरत हाल है वो आपको दिखा रहे हैं। ये मैं हेड सुलेमान की जो है ना वो डाउन स्ट्रीम के बिल्कुल मेन किनारे पे खड़ा हूँ। यहाँ पे मैं खड़ा हूँ, यहाँ पे बिल्कुल सारा पानी पानी था जब सैलाब आया था। सैलाब जब अरूज पे था, अब तो थम गया है। जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये सारा पानी पानी था, अब ये रेत निकल आई है नीचे से। अब पानी जो है वो बिल्कुल नीचे हो गया है। अभी पानी की स्पीड कम है, लेकिन जब सैलाब अरूज पे था तो ये सारा जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये ऊंची जगह है, इसके बिल्कुल हाफ तक पानी चला गया था। ये सारी अब रेत नीचे से निकल आई है, पानी यहाँ से बिल्कुल नीचे हो गया है। ये पानी जो है ना ये बिल्कुल किनारे से भी नीचे चला गया काफ़ी। ये सारी वजह से ही है, ये सारा पानी था। ये सारे जो झाड़ियाँ हैं, ये पौधे, ये सारे पानी की लपेट में थे। अब जो है वो पानी कम हो गया है तो पानी नीचे हो गया काफ़ी, बहुत सारा। जहाँ पे मैं खड़ा हूँ अतराफ़ जितना भी हम देखें ये सारा पानी पानी था। अब जो है वो दरिया के मेन किनारे जो है उसके अंदर अंदर नीचे पानी चला गया। जब सैलाब अरूज पे था तो ये जितना भी एरिया मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सारा पानी पानी था। इधर ये घास बूटियाँ जितनी भी है जो है वो कुछ नज़र नहीं आता था सिवाय पानी के। तो ये जितना एरिया ये सारा पानी अब जो है ये खुश्क हो गया। पानी जो है वो वापस दरिया के मेन पेट जो है किनारे के अंदर अब वहाँ पे ही बह रहा है। पानी जो है वो ऊपर नहीं है, पीछे से मज़ीद पानी जो है वो कम हो गया। बारिशों का एक स्पेल था वो भी गुजर गया। पानी मज़ीद आएगा तो ये बाद के असरात जो हैं वो आपको, और पानी अब बिल्कुल नहीं आना। तो ये खुश्क हो चुका है, इधर पानी का अब कतरा भी नहीं है। ये जितना भी एरिया जहाँ पे खड़े हैं हम, तो ये अभी इधर लोग जो है ना वो मछलियाँ पकड़ रहे हैं। इनके नज़दीक जाके देखते हैं कितनी अभी पकड़ चुके हैं, वहाँ पे देखते हैं जाके। आसपास जितना भी एरिया देखें ये सारा खुश्क जो हुआ हुआ है। ये जितना भी एरिया ये सारा पानी था, अब जो है ये कमल खुश्क हो गया इधर से। और जो किनारा है दरिया का उसके अंदर अंदर अब बह रहा है पानी। ये सारे जो है ना ये जुदा जो मुकामी लोग थे वो सारे इसके नीचे बसेरा था उनका, ये अब सारे गिर चुके। ये जितना भी हम ये देख सकते हैं ना ये छत बनी हुई थी उनके रहने के लिए, ये सारा पानी के लपेट में था। ये पानी की वजह से ये गिर गया था। तो अब ये बाद के मनाजर हैं। पानी तो अब जो पीछे चला गया है दरिया के किनारे के अंदर, तो ये सारा कुछ गिर गया इनका। तो जिस जगह खड़े हैं ये सारा पानी ही था। तो अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ ये जो इनका है ना ये छत बनी हुई है इसके नीचे गिर गया है पानी की वजह से। तो सारे आसपास जितना भी एरिया है, अगर हम दूर, ये सारे जो लोग बैठे हैं ये भी सारे पानी की लपेट में थे, पानी की ज़द में थे। तो अब ये भी जो है ना वो थोड़े से रिलैक्स हो गए हैं क्योंकि पानी पीछे चला गया। अब जो इनकी ज़िंदगी मामूल पे आ गई है। भाई जने जाल सट्टा करो, जाल तो नहीं आती। इस तरह थोड़ी काफ़ी मेहनत लगती होनी, बड़ा वेट कर दे उसको कि जाल की इजाज़त नहीं है थे। सही है जी। बाकी नसीब दी जाल भी नसीब नाल आनी, जेड़े आना है तो इत्थे भी ज़्यादा, लेकिन ये इंदे ज़्यादा मेहनत लगती। नसीब की गल है बिल्कुल। देंदा तुसी भी टैक्स वगैरह देंदे ने या कोई नहीं? सही है जी। किन्नी क देर दे बैठे ने? सही है जी। लगाई नहीं कुंडी हले? सही है। अच्छा पानी की समझ नाल तुसी लगांदे ने भी पानी दे। सही है। अजे जेड़ा फ्रैश बंदा उन्हें तो बस इवें ही वे सटनी है,
लेकिन किनू पता है, तजर्बा है जिन्हों, उन्हें अपने तजर्बे के नाल सारा करना है। बिल्कुल है जी, सही गल है। बिल्कुल है जी। ये सारे भाई मच्छी पकड़ रहे सी, उनके पास बैठे थे, सारा उनके बताया उन्होंने अपना तरीका, किस तरह ये पकड़ते हैं, किस तरह इनका तरीका कार है। पानी का बहाव देखते हैं, पानी की जो है वो गहराई देखते हैं, हवा का रुख देखते हैं। उसके बाद वो है जो है ना अपने तजर्बे के तहत ये इसमें कुंडी फेंकते हैं। जाल का भी कहते हैं, लेकिन वो कहते हैं इधर अलाउ नहीं है, ठेकेदार सिस्टम होता है, वो इधर अलाउ करता नहीं है। तो ठेकेदार को ही अलाउ होता है, वो इधर जाल फेंक सकता है। बाकी जो है ये जिनके पास ठेका नहीं होता, वो इधर ये छोटी सी कांटे लगा के, कुंडियाँ लगा के ये अपना गुजारा करते हैं। ये चंद अफराद खड़े हैं, बुज़ुर्ग भी हैं और नौजवान भी हैं, ये सारे शिकार कर रहे हैं मछली का। तो अभी तक कुछ नहीं मिली उनको, कह रहे हैं तकरीबन 4 घंटे से बैठे हैं, अभी तक तो कुछ नहीं मिला उनको अभी। लेकिन ये अभी कोशिश में ही है, जो नसीब में उनके होगा वो मिल जाएगा। ये सारा जो है रेत, ये बाद के मनाज़र होते हैं, जो बाद में हालात होते हैं दरियाई के। सैलाब जब भी आता है, पानी आता है, तो ये इलाका वैसे ही भरभरा होता है, रेतला होता है। तो मज़ीद जो है वो नाकारा मिट्टी, और ये नीचे से एक और लेयर निकल आती है, इसकी वजह से ये सारा इलाका बंजर। ये अब ऊपर आ गए हैं, ये वाली निचली सर जो साइड है जहाँ भी सब पानी था, अब ये दरिया का मेन किनारा है और इसके बहुत नीचे चला गया पानी। पहले तो इसकी जो टॉप पे आ गया था। यहाँ से भी देखते हैं पानी जितना हुआ है वो नीचे चला गया ना, वो देखते हैं। पहले 10 या 15 दिन पहले आए थे तो जो पानी की सतह थी वो बिल्कुल किनारे के बिल्कुल बराबर तक थी, करीब कोई 1 या 1.5 फुट नीचे तक पानी था। अब देखते हैं पानी जो है ना वो तकरीबन कमोबेश 10 से 12 फुट नीचे चला गया पानी। तो इससे यही है कि पानी जो है ना वो बहुत कम हो गया है, अब मज़ीद पानी नहीं आना। जो खदशात हैं पानी और आ गया है, वो बिल्कुल नाकारा है, कोई इसके बारे में सदाकत नहीं है। हाँ, अलबत्ता जो पानी था
एक बारिशों का स्पेल था, वो कुछ बचा हुआ पानी जो था वो आया है, जो रह गया था पानी। लेकिन अब जो खदशात है, मज़ीद पानी जो है वो बढ़ रहा है या ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल पानी बिल्कुल कम हो गया है। बस दरिया के जो मेन किनारे हैं जो उनके अंदर ही बह रहा है दरिया। पहले था दरिया के मेन किनारे से बाहर निकल गया था पानी, बहुत नुकसान हुआ था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब दरिया के जो किनारे हैं उनसे भी बहुत नीचे चला गया पानी। तो तब तक ये किनारे जो है वो मुकम्मल नहीं होंगे तो पानी बाहर कैसे निकलेगा, क्योंकि पानी जो अब बहुत कम है। अब कोई चांस नहीं है और ज़्यादा पानी आने की। तो यही था। अब जो यहाँ से देखें ना, ये टॉप जो है वो किनारा है, तो इसके नीचे कमोबेश 10 से 15-12 फुट जो है वो पानी नीचे है। ये अभी कुछ लोग और आ रहे हैं, ये सारे माही गिर रहे हैं ये मछलियाँ पकड़ने। पूरी टीम बैठी हुई, उन्हें अपनी डोर लगाई हुई है, फिक्स की हुई है।